असल नाजरी मैं आज आपकी ख़िदमत में जनाब अबूलफजल अबाँम के फ़ज़ाइल और मनकबत पेश करूँगी फ़जाइल का तो कोई अहाता किया ही नहीं जा सकता है इन हस्तियों के बारे में बस चंद जुमले हैं बसमल रहानीम रब शरा सदरी वरली अमरी बहरुलतमिलसानी यबकू कौली रवायत है कि जिस वक्त बीबी सैदा सलामुल्ल आ की शहादत हो चुकी तो मौला कायनत काफ़ी मलूल रहा करते थे चुनाचे आपके साथियों ने आपको मशवरा दिया कि अब देसानी कर लीजिए लेकिन आप इसके लिए तैयार नहीं होते थे लेकिन अक्ल इब्ने जाफ़र जो आपके चचाजाद भाई भी थे उन्होंने आपको जब काफ़ी इसरार से राजी किया तो आपने कहा कि ठीक है मैं किया लेता हूँ उकदानी लेकिन मेरे लिए ऐसे कबीले की आ, आ, साथी ढूँढो जिसके बतन से ऐसा शुजा और शजी फरजंद जन्म ले जो मैदान करबला में मेरे हुसैन का साथ दे सके उस पर अपनी जान इछावर कर सके चुनानचे आ, अकील इब्न जाफ़र की निगाह इंतखाब जो ठहरी वो कबीला बनी कलाब पे जाके ठहरी कबीला बनी कलाब के सरदार की बेटी थी आ, फातिमा बिन कलाबिया, जो मौला के आंगन में आके बनीन कहलाईं बेटों की आ, माँ बन के चुनाचे ब्याह के आई और आके चौखट पे सजदा किया और फिर उसके बाद घर में तशरीफ़ ला के बच्चों को बारी बारी गले से लगाया और कहा मैं तुम्हारी माँ बन के नहीं आई हूँ तुम्हारी कनीज़ बन के आई हूँ फिर वो दिन भी आया जब मौलाए कायनात को अब्बा से दिलावर जैसा फ़र्जंद अता हुआ मिनजानी परवर दिगार आलम जैसा फ़र्जंद आप चाहते थे वैसा ही फर्जंद वैसे ही फर्जंद ने जन्म लिया अब्बास दिलावर का ऐसा वो था हिसाब उनकी शिजात का कि जिस वक्त जंग सिफीन में एक नकाबदार ने आकर जंग लड़ी तो लोग समझे कि मौला अली नकब पहन कर जंग लड़ रहे हैं जंग का पासा पलट गया शुरू से ही जंग मौला अली के हक़ में थी लेकिन जिस वक्त मौला अब्बास ने जंग शुरू की तो मैमना मैसरे पर और मैसरा मैमने पर उलट गया और जंग में ऐसी भगदड़ मची दुश्मन में कि वो नैज़ों पे कुरान लेकर आ गए जब नकाबपोश ने कुछ दूर जाकर नकाब उल्टी तो पता चला कि मौला अली नहीं जनाब अब्बास जंग लड़ रहे थे फिर इस जंग के बाद हम दूसरी जंग देखते हैं जंग करबला जिसमें आपकी शजात नामवरी वरी बेमिसाल है जब आप पानी लेने नहर अल्कमा पर गए आपके हाथ में कोई हथियार नहीं था सिर्फ़ मशकीज़ा था शाने पर दुश्मन को एहसास नहीं हुआ कि आप खाली हाथ हैं लेकिन जब आप पलटे तब आप दुश्मन को मालूम हुआ कि आप नहेते हैं और फिर दुश्मन ने जब हमला किया तो चारों जानब से हमला हुआ और आपने वक्त आखिर आवाज़ दी आका तशरीफ़ लाइए जब हुसैन पहुँचे आपके पास जनाब अब्बास के और जानू पर अपना सर रखा जनाब अब्बास का तो कहा कि एक बार भाई कह दो आपने तमाम उम्र भाई नहीं कहा आका कहते थे क्योंकि बीबी उमुल बनीन ने यही कहा था यही फरमाया था कि ये तुम्हारे आका हैं तुम इनके ग़ुलाम हो और बहन भाइयों को वो बहन भाई समझते थे लेकिन मौला हुसैन को आका ही समझते थे और कहते थे फिर मौला अब्बास ने फरमाया भाई और ये दादो शुजाद देते हुए जंग करबला का अखताम था और मौला अब्बास ने अपने भाई को बता दिया अली की रूह को बता दिया कि जैसा बेटा आप चाहते थे मेरी माँ ने मुझे वैसा ही बेटा मेरी माँ ने जन्म दिया अब मैं पेश करती हूँ मन कब बसमल आंगन में अबू तालिब के एक चांद है उतरा बेटा है अली का पोता अबू तालिब का है जश्न मनाते यसरब के दरोबां फिर दौ से भरी से आया है ये इन आम रखा है अली ने इसम पिसर का अब्बा से दिलावर अब्बा से दिलावर अब्बा से दिलावर, अबास दिलावर।, अबास दिलावर। हसनैन हैशाद और जैनब कुलसूम कुन नबी के है बड़ी धूम बड़ी धूम हसनैन है शादा और जैनब कुन बे में नबी के है बड़ी धूम बड़ी धूम भाई जो मिला है मिसले शनावर अब्बास दिलावर होरे भी है नाजा किस्मत पे तुम्हारी ए मेरी बनी प्यारी ए मेरी बनी प्यारी ए मेरी बनी प्यारी, ए मेरी बनी प्यारी। है आगोश में आया शह पार है दावर अब्बास दिलावर अब्बास दिलावर जन्नत का चरागा है का है दर पर आए हैं मलक देखो काशान है दर पर और हुरे जिना आई काशान है दर पर एक नूर है उतरा काशान है दर पर आए हैं जो घर में अब्बास से दिलावर अब्बास दिलावर अब्बास दिलावर।, दिलावर तमाम शुद्ध अलहमा सल मोहम्मदिन वाल मोहम्मदिन कम सल तब्राहीम अवालब्राहिम इनका हमीदुमजीद मबारक मोहम्मदन वाल मोहम्मदन कमबारक ताल इब्राहीम वालब्राहिम इनका हमीदुम मजीद परवरदिगार आलम मेरी इस छोटी सी वसाई को कबूल फ़रमाए मोहम्मद वाल मोहम्मद सलिल्ल वसलम के हुजूर और अपने हुजूर मेरे पास तो और दुनिया की ऐसी धन दौलत नहीं थी ना है जो मैं पेश कर सकूं अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तो मैं यही लफ्ज़ों का नजराना बैठ के कोशिश करती हूं कि पेश कर सकूं कबूल फरमाए आलम और दुआ देती हूं आप लोगों को कि आलम हम सब को ज़ियारत करबला से मौला अब्बास की ज़िरात से इमाम हुसैन आसमाम की ज़िरात से हमको मरूफ करे और हमारे दिलों में करबला बना दे दिलों के अंदर करबला बसा दे हमारे दिलों के अंदर मोहतरम वो हस्तियाँ जो कायनात की महबूब हस्तियाँ हैं उनके उनके घर बन जाए हमारे दिलों के अंदर मैं बताऊँ मैं आ, वो वक्त आया था मेरी ज़िंदगी में जब मुझे लगता था कि मैं करबला नहीं जा सकूँगी मक्के मदीने नहीं जा सकूँगी उस वक्त मैंने अल्लाह से कहा था कि अल्लाह मेरे दिल को करबला बना दे फिर अल्लाह ताला ने मेरे दिल की सुन ली फिर मैंने उससे कहा कि अगर तू बेहतर जो तू बेहतर समझता है एक तेरा घर है और एक तेरे महबूब के महबूब नवासे का घर है जहाँ तू बेहतर समझता है वहाँ पहले भेज दे बस अचानक मेरा बुलावा आ गया करबला के लिए और जब मैं वहाँ गई और मैंने नौ मुहर्रम बाईस दिन का सफ़र था मेरा अल्हम्दुलिल्लाह और जब मैं गई तो मैंने देखा नौ मुहर्रम जो मौला अब्बास का दिन है क्योंकि मौला हुसैन ने कह दिया था कि पहले अब्बास की ज़ियारत करना फिर मेरी ज़्यारत को आना तो काफ़िले वाले तमाम पहले मौला अब्बास की ज़ियारत करते हैं फिर मौला हुसैन की ज़ियारत पे जाते हैं यकीन कीजिए कि मौला अब्बास के जब मैंने ज़ियारत की मैं एक कोने में शशिदर खड़ी हुई थी हजूम के साथ और मुझे लग रहा था दुनिया के बड़े से बड़े शहनशाह को भी वो सलामी नहीं दी जाती होगी जो मौला अब्बास को सलामी दी जाती है नौ मुहर्रम को ये सलामी आम इंसान जो निकलते हैं काफले लेकर अज़ादार ये वो सलामी नहीं थी मुझे लग रहा था जैसे आसमान से फरिश्ते सलामी लेकर उतर रहे हों और यकीनन उतरते होंगे जिसने अपनी जान को इस तरीके से जान आखिरी के सपर्द किया दोनों बाजू नहीं थे एक आँख में तीर पैवस्त था और कुर्बान हो गए हर फर्द कुर्बान हुआ हर एक की अपनी दास्तान है जब आप करबला जाएंगे इनशा इन शह फिर देखेंगे कि करबला क्या है करबला वो जागता हुआ शहर है जो साल में कभी नहीं सोता है वो छोटी सी ज़मीन है लेकिन उसमें करोड़ा लोग कैसे समाते हैं ये मुझे नहीं मालूम ना आप समझ सकेंगे ये खुदा करबला खुदा का मुआवजा है बस इसके साथ मेरी पोस्ट तमाम होती है वाह़ैर दावाना अलहमदिल्ला रबालमीन वसलात वसलाम खैरमरसलिन वलह तयबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज हो ना सिर्फ़ी अमान अल्ला